ये भैया हमारे शिवम डेयरी वाले भाई हैं। ये सुबह सुबह पूर्वजों को प्रसन्न कर रहे हैं। बहुत बढ़िया काम करते हैं ये। हर कोई अपने अपने लेवल पे कुछ ना कुछ करते रहता है इनके लिए। इसी तरह अगर कई लोग लग जाएं, थोड़ा थोड़ा भी अगर अपना हर बार लगाएं, हाँ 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 हाँ, तो सभी पशु पक्षी आराम से अपना गुजर बसर कर सकते हैं। भाई बहुत बढ़िया। जय श्री राम। जय श्री राम।